हमारा जो गाड़ी है वो खराब हो गया है। हम बहुत सुनसान जगह पे है सर, और कुछ भी नहीं है। ये देखिए गाड़ी क्या हो गया, स्टार्ट बंद हो गया, स्टार्ट नहीं हो रहा है हमारा घर। अभी रात के 12 बजे है। रात के 12 बजे। अब कोई भी नहीं है यहाँ पर, कोई इंजन भी नहीं है। हम लोग यहाँ पर फंस गए भाई लोग। रात पर आप लोग मत निकलना यहाँ से, हमारा गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है भाई। क्या हो गया पता नहीं है हमको। चांदनी रात है, डर लग रहा है। क्या हो गया? ये देखो क्यों नहीं हो रहे? गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। अरे क्या हो गया? लग जाम हो गया क्या इसका? क्या हो गया पता नहीं, कोई भी नहीं है भाई। रात के 12 बजे। अब गाड़ी क्या हो गया कोई पता नहीं है हमको। तो आप लोगों की एक ही बात बताना चाहूँगा, हम रात में आप लोग बाइक ले कहीं पर नहीं जाना। नहीं हो रहे। बहुत कहाँ पर था वो कुछ पता नहीं है, सारों ओर अंधेरे अंधेरे है। क्या करें अब। तो एक ही बात बोलना चाहूँगा भाई लोग, आप लोग रात में ऐसे मत नहीं निकलना।